क्या आपने कभी सोचा है कि नारियल तोड़ने का सबसे तेज और अनोखा तरीका क्या हो सकता है? आज हम आपको दिखाएंगे एक ऐसी मशीन जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। मशीन धीरे धीरे ऊपर चढ़ती है। जैसे ही मशीन नारियल के पेड़ों के पास पहुंचती है, उसका असली जादू शुरू होता है। मशीन बड़ी सफाई से नारियल के गुच्छों के पास पहुंचती है और देखते ही देखते नारियल गिरना शुरू हो जाते हैं। ये तरीका न सिर्फ तेज है, बल्कि मेहनत भी बहुत कम लगती है। क्या आप भी ऐसी मशीन का इस्तेमाल करना चाहेंगे? ऐसे और वीडियो के लिए हमें फॉलो करें।